सहजन और मूंग का सूप ये एक डिटॉक्स सूप है, यानी कि बॉडी में जिस तरीके के जो टॉक्सिन्स हमारे अक्यूमुलेट हो जाते हैं हर मौसम के बाद, उसके लिए ये सूप बहुत ही फ़ायदेमंद है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स हैं लेकिन इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं, और इन इतने ही इंग्रेडिएंट्स से ये सूप इतना स्वादिष्ट, इतना पौष्टिक, बहुत ही बढ़िया बन के आता है। तो शुरू करते हैं सूप को बनाना। मध्यम आंच पर ही मैंने एक गहरी सी कढ़ाई रख दी है और डाल दी इसमें 1 बड़ी चम्मच घी। जब तक घी गर्म हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पे 1.5 चम्मच छिलके वाली स्प्लिट मूंग दाल ले ली है। आप चाहें तो नॉर्मल बिना छिलके वाली मूंग दाल ले सकते हैं। तो इसको मैंने धो लिया अच्छे से और अब इसे डाल दूंगी कढ़ाई में घी में भुनने के लिए। मूंग दाल मीठे रस की होती है, ठंडी भी होती है, लेकिन बहुत ही हल्की होती है पचने में। इस तरीके का कॉम्बिनेशन बहुत रेयर होता है जहाँ पे कोई चीज़ मीठी भी है, ठंडी भी है, मगर भारी ना होकर के हल्की है पचने में। बहुत ही फायदेमंद है मूंग दाल फीवर में, कॉफ, कोल्ड। मैंने एक वीडियो पहले बनाई हुई है मूंग दाल सुंडल की, जिसमें मैंने और भी गुणों के बारे में मूंग दाल के बताया हुआ है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को जरूर चेक कीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। 1 छोटी चम्मच गोटा काली मिरी भी डाल दिया है इस दाल में ही। 1.5 इंच बराबर अदरक को थोड़ा बड़ा बड़ा चंक्स काट करके डाल दिया है और अब इन तीनों को मैं अच्छे से भून लूंगी। काली मिर्च और अदरक ये दोनों ही बहुत ही फायदेमंद हैं शरीर के कफ दोष को बैलेंस करने के लिए। साथ में डाल दी आधी छोटी चम्मच येलो मस्टर्ड पाउडर, यानी कि जो सफ़ेद राई का दाना होता है उसका पाउडर। ये इंग्रेडिएंट्स जो इसमें इस सूप में पड़ रहे हैं, इन सभी का स्क्रैपिंग एक्शन बहुत ही बढ़िया है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत हेल्पफुल रहेंगे एक ऐसा सूप बनाने में जो कि आप हर बदलते हुए मौसम के पहले आप पी सकते हैं और अपने शरीर के जो टॉक्सिन लेवल्स जो हैं उनको आप घटा सकते हैं। जो एक्स्ट्रा फैट बढ़ा हुआ है, एक्स्ट्रा मॉइस्चर जो शरीर में बढ़ा हुआ है, एक्स्ट्रा कफा जो शरीर में बढ़ा हुआ है, वो उसको कम करेगा अच्छे से। अब 3-4 मिनट तक इन चीज़ों को मैंने अच्छे से भून लिया है। गैस ऑफ कर दी हूँ। ठंडा हो जाने के बाद थोड़ा सा पानी डाल करके ग्राइंड कर ली। दोबारा से कढ़ाई को डाल दी मध्यम आंच पर गैस पे। 3 ड्रम स्टिक्स को यहाँ पर मैंने इतना काट लिया हुआ है। साइज अपने हिसाब से तय कर लीजिए। बचे हुए घी में 15-20 सेकेंड्स के लिए मैं इन्हें भून लूंगी। मोरिंगा जो है ये कड़वे रस का होता है, तीखे रस का होता है, हल्का होता है पचने में और शरीर में फिर से कफा को और साथ में वायु को भी बैलेंस करता है। वात दोष हमारे शरीर में जब संतुलन में नहीं रहता है तो बुखार या फिर ज्वर और बॉडी पेन, स्वेलिंग, आर्थराइटिस, जॉइंट पेन जैसी बहुत सारी कॉमन प्रॉब्लम्स बढ़ने लगती हैं। ट्रांजिशन के मौसमों में या बारिश के मौसमों में या कोई भी ठंडे मौसमों में ड्रमस्टिक बहुत ही फायदेमंद हो जाता है। ये शरीर से कफा को भी स्क्रैप आउट करता है और वायु को भी बहुत बढ़िया से बैलेंस करता है। साथ ही में पेट की कीड़ों को भी सफाई बहुत बढ़िया से करता है। अब 15 से 20 सेकेंड्स बाद डाल दिया पिसा हुआ मसाला और साथ ही में डाल दी 3 ग्लास के बराबर पानी और अब इसे मैं उबलने के लिए रख दूंगी। अच्छे से ये पक जाए, ताकि कंसिस्टेंसी को अपने हिसाब से तय कर सकते हैं, पतला या ज़्यादा गाढ़ा। तो मैं इसे थोड़ा सा पतले की तरफ ही रखूंगी। अब डाल दी नमक और 1/3 छोटी चम्मच के बराबर हल्दी डाल दी और इन्हें पकने के लिए छोड़ दी। बीच बीच में थोड़ा ढक दी और बीच बीच में मिलाती रही। तो लगभग 17-18 मिनट के अंदर ही ये सूप खूब बढ़िया से बन जाता है। अंत में आप चाहें तो थोड़ा सा नींबू का रस भी ऊपर से डाल सकते हैं। इन्हीं बदलते हुए मौसम के बीच में ये जो ट्रांजिशन वाला टाइम होता है, इसी समय में लोगों की तबीयत ज़्यादा खराब होती है। सर्दी, खांसी, बुखार बहुत ही कॉमन रहता है, बॉडी पेन बहुत ही कॉमन रहता है। तो इन सारी चीज़ों के लिए ये इंग्रेडिएंट्स बहुत ही हेल्पफुल रहते हैं। तो मूंग दाल और ड्रमस्टिक का सूप रेडी है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने किचन में। रेसिपी कैसी लगी, ये वीडियो कैसा लगा, ज़रूर लिखकर बताइए कमेंट सेक्शन में। शेयर कीजिए अपने सर्कल में और सब्सक्राइब कीजिए उत्तमम सत्वम चैनल को। बेल आइकन को दबाना भूलिएगा मत, ताकि आपको आगे नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे।